Amazon पे ग्रेट समर सेल और फ्लिपकार्ट पे बिग सेविंग डे सेल आ चुकी है। और अगर आप इस गर्मियों के अंदर एक एसी खरीदना चाहते हैं और बहुत ज्यादा डिस्काउंट की उम्मीद पे हैं, डिसअपॉइंट होने के लिए तैयार रहिए, क्योंकि मेरे पास सारे डिस्काउंट्स आ चुके हैं और मैं आपको इस वीडियो के अंदर बताने वाला हूं कि एक्चुअल डिस्काउंट है कहां। मेरा नाम है विनीत मल्होत्रा और आप एक अच्छा सा एसी खरीदने वाले हैं थोड़े से डिस्काउंट पे। इस वीडियो के अंदर मैं सभी ब्रांड और सभी कैपेसिटी के एसीज को कवर करूंगा, लेकिन एक बात बिल्कुल क्लियर कर दूं मैं कि इस सेल के अंदर कोई डिस्काउंट नहीं है। जो एसी आज से 5 दिन पहले जिस प्राइस पे मिल रहा था, आज भी उसी प्राइस पे मिलेगा आपको। तो ये सेल किस बात की है? क्या ये आई वॉश है? एक्चुअली में ये सेल है भी और नहीं भी। टेक्निकली आपको कोई डिस्काउंट नहीं मिल रहा है, लेकिन आपको यही सही मौके पे एसी को खरीदना चाहिए अगर आपको उसकी जरूरत है। तो वो कारण ये है कि आज से ठीक 15 दिन बाद आप चेक कर लेना, बेशक एसीज के प्राइसेस बढ़ने वाले हैं। वो चाहे 1000 रुपए बढ़े चाहे 1200 रुपए, लेकिन आपको अगर 1000-1200 रुपए ज्यादा देने का शौक है, बी माई गेस्ट। अदरवाइज मैं आपको कुछ छोटी छोटी डील्स बताऊंगा जिससे आपका फायदा हो सकता है। इस वीडियो को बहुत ध्यान से देखिएगा। सबसे पहले 1.5 टन 5 स्टार एसीज की प्रीमियम कैटेगरी की बात करते हैं, जहां पे पैनासोनिक, डाइकिन और एलजी तीन एसीज सबसे ज्यादा बिकने वाले एसीज इस समय बहुत ज्यादा पॉपुलर भी हैं और ये एक्चुअली में बहुत अच्छे एसीज भी हैं। आपको पैनासोनिक में 1.45, डाइकिन में प्रॉपर 1.5 और एलजी के अंदर 1.42 टन की कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी। सारे फीचर्स आपको मेरे बाकी वीडियोस के अंदर देखने को और सुनने को मिल जाएंगे, लेकिन आज हम बात करेंगे प्राइस की और इनके ऊपर मिलने वाले डिस्काउंट की। मैंने आपको बताया था कोई डिस्काउंट नहीं है और वही चीज इन तीनों एसीज के ऊपर भी एप्लीकेबल है। पैनासोनिक आपको 45,000 का, डाइकिन आपको 45,500 रुपीज का और एलजी आपको 46,500 रुपीज का इस समय कॉस्ट करेगा। लेकिन अच्छी बात यह है कि आपको नो कॉस्ट ईएमआई के ऊपर कार्ड ऑफर्स मिलेंगे। लेकिन अगर आप ईएमआई पे एसी नहीं खरीदना चाहते हैं तो आपको फुल स्वाइप करने पे क्रेडिट कार्ड यानी आईसीआईसीआई या फिर एसबीआई, डिपेंडिंग ऑन द प्लेटफॉर्म यू आर बाइंग, उन पे 2000 रुपीज तक का इंस्टेंट डिस्काउंट मिल सकता है। अब ये 2000 रुपए आपको शायद अभी से पहले नहीं मिल रहे थे। ये एक छोटा सा फर्क है, लेकिन ये एक कंसिडरेबल फर्क होगा आज से ठीक 15 दिन बाद, जब इन्हीं एसीज के 1500 रुपए बढ़ जाएंगे। तो आपको वो 1500 रुपए एक्स्ट्रा भी देने पड़ेंगे और आपको ये 2000 रुपए जो आज डिस्काउंट मिल रहा है वो भी नहीं मिलेगा। नाउ दैट इज इंपॉर्टेंट। इन तीनों के लिंक्स मैंने आपको दिए हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी और समर सेल एसी डील्स लिस्ट के अंदर भी। उस लिस्ट में क्या है? उसमें वो सारे एसीज हैं जिनके ऊपर इस समय फ्लिपकार्ट और Amazon दोनों पे डिस्काउंट चल रहा है। उन दोनों के लिंक्स हैं। वो आपको मैं इसलिए दे रहा हूं ताकि आपको इधर उधर भागने की जरूरत ना पड़े, आपको ये सोचने की जरूरत ना पड़े कि किस एसी पे डिस्काउंट है, किस पे नहीं है, कौन सा पहले महंगा था, अब कौन सा सस्ता है। मैंने वो काम पहले ही करके आपको दे दिया है। उस लिस्ट के लिंक को क्लिक करें, अपने फोन में डाउनलोड करें और तुरंत खरीदें। ये डिस्काउंट चेंज भी हो सकते हैं। अब आपको 1.5 टन 3 स्टार कैटेगरी के अंदर कैरियर, डाइकिन और पैनासोनिक के एसी बताता हूं। एलजी क्यों नहीं? क्योंकि उसे मैं रेकमेंड नहीं करता। वो क्यों? क्योंकि मैं अपने वीडियो में ऑलरेडी बता चुका हूं। आपने नहीं देखा? अरे आपने गलती करी, मैंने थोड़ी करी है। उसके अंदर 1.25 टन की कूलिंग कैपेसिटी मिलती है, इसलिए मैं उसे रेकमेंड नहीं करता। आप उतने ही पैसे देके, रादर उसे थोड़े से कम पैसे देके ज्यादा कूलिंग कैपेसिटी का एसी क्यों नहीं लेंगे भाई? क्योंकि आपको पता नहीं था। अब तो बता दिया मैंने आपको। इसलिए आपको इन तीन की एसीज पे कॉन्सेंट्रेट करना है। कैरियर आपको 35,000 का मिलेगा, डाइकिन और पैनासोनिक आपको इस समय 37,000 रुपीज के आसपास कॉस्ट करेंगे। यही प्राइस सेल से पहले भी था, आज भी वही है। यही तो सेल है, आपको दिखाने के लिए कि डिस्काउंट है, ले लो जल्दी। लेकिन इन पे कार्ड ऑफर्स आपको इंस्टेंट डिस्काउंट के रूप में मिलेगी 2000 रुपीज की। ये एक चीज है। अगर आपके पास इंस्टेंट डिस्काउंट लेने के लिए क्रेडिट कार्ड है आईसीआईसीआई या एसबीआई का, तो आप ये एसी इसी टाइम ले लीजिए, वरना 15 दिन बाद 1500 रुपए बढ़ेंगे। आप बेशक ले सकते हैं, आपकी मर्जी है। अब आप में से बहुत सारे लोग जो मुझसे कमेंट्स में पूछते हैं कि सर वो ना उसकी पैनासोनिक एसी की, वो डाइकिन एसी की, वो कैरियर एसी की सर्विस बहुत खराब है। तो मैं अपने प्यारे दोस्तों को बहुत क्लियरली ये जवाब देना चाहता हूं कि चॉइस पूरी तरह से आपकी है कि आप डाइकिन लें, पैनासोनिक लें, कैरियर लें या कोई भी और लें। दूसरी बात, ये भी चॉइस आपकी है कि आप Amazon से लें या फ्लिपकार्ट से लें। लेकिन इस चीज को बहुत ध्यान से समझिएगा। अगर आप Amazon से कोई भी प्रोडक्ट लेते हैं, जैसे एसी कोई भी लेते हैं, तो आपको सर्विस मिलेगी डायरेक्टली ब्रांड से। लेकिन अगर आप फ्लिपकार्ट से कोई भी ब्रांड का एसी लेते हैं, नो मैटर विच ब्रांड इट इज, आपको मोस्ट लाइकली सर्विस किससे मिलेगी? फ्लिपकार्ट की ही एक सिस्टर कंपनी जीव्स से।
अब आप कंप्लेंट करेंगे कि मैंने आपकी रिकमेंडेशन से ये फलाना फलाना एसी खरीदा फ्लिपकार्ट से, लेकिन सर्विस आज तक नहीं मिली, इंस्टॉलेशन आज तक नहीं हुई। तो दोस्तों ये है उसका कारण। आपको चुनना है आप कहां पे वही पैसे देने वाले हैं, ये आपकी मर्जी है। लिंक मैंने दे दिए हैं आपको अपने, वो मेरे एफिलिएट लिंक हैं, और उसे यूज करके आप इस चैनल की मदद करेंगे ताकि मैं आपको ऐसी सच्चाई बता सकूं जो कोई नहीं बता सकता आपको। दैट इज माय गारंटी। अब आते हैं बजट रेंज के एसीज के ऊपर, जो मैंने अपने अंडर 30,000 रुपीज के एसी के वीडियो के अंदर दिखाए थे, लेकिन अंडर 30,000 तो कोई भी नहीं था। हाँ, एक्चुअली मुझे ऐसा लगा कि 1000 या 2000 रुपए आप भी खर्च करना ज्यादा पसंद करेंगे बजाय इसके कि आप थोड़ा हल्का एसी लें। इसलिए मैं आपको एक बार फिर से रिकमेंड करता हूं गोदरेज का 1.5 टन 3 स्टार एसी, आपको लॉयड का 1.5 टन 3 स्टार एसी रेकमेंड करूंगा, और वोल्टास का भी वही 1.5 टन 3 स्टार एसी, जिन पे आपको इस समय कोई डिस्काउंट नहीं मिलेगा। लेकिन ये एसी बुरे नहीं है, आपको ये 30,000, 32,000 और 33,000 रुपीज के आसपास इस समय कॉस्ट करेंगे, जो एग्जैक्टली वही प्राइस है जो सेल से पहले था, आज भी वही है, लेकिन वही कार्ड ऑफर्स आपको इस समय मिलेंगे। अब आपने चुनना क्या है, आपने चुनना ये है कि आपको अगर एक बेस्ट बजट एसी खरीदना है तो गोदरेज में आपको सबसे ज्यादा कूलिंग कैपेसिटी मिलेगी 1.42 टन की, जबकि लॉयड और वोल्टास के अंदर 1.3536 टन की कूलिंग कैपेसिटी है। नाउ दैट इज व्हाट यू हैव टू सी। आपको यही देखना है कि आप कम पैसे देके ज्यादा बेहतर फीचर का एसी लेना चाहते हैं, या आप ज्यादा पैसे देके थोड़े कम फीचर का एसी लेना चाहते हैं। वाओ, आपको यह चुनना है। मैंने अपने तीनों लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और समर सेल एसी डील्स लिस्ट के अंदर भी दिए हैं, उसे क्लिक करके डाउनलोड करके अपने फोन में रखें ताकि मुझे भी हेल्प कर सके और आप भी जल्दी से डील का फायदा उठा सके। लेकिन अगर आप बजट रेंज के और प्रीमियम रेंज के एसीज में कंफ्यूज्ड हैं और बजट का कोई इशू नहीं है, आपको पता है ना क्या करना है, मैं भी आपकी जगह होता तो वही करता, आप भी वही करिएगा। जाइए, अब आते हैं 1 टन एसी के ऊपर। मैंने अपने 1 टन एसी के वीडियो के अंदर आपको बताया था कि LG का 1 टन 4 स्टार मॉडल इज एन एक्सीलेंट एसी, और जिन लोगों ने उसे यूज किया वो बहुत ज्यादा खुश हैं, एंड दैट्स वेरी वेरी गुड। अब एक और मजे की बात बताऊं, वो कल भी 36,000 का था, आज भी 36,000 रुपीज का है, और इस पे आपको कार्ड ऑफर्स मिलेंगी। वही कार्ड ऑफर्स जो आपको बाकियों पर मिल रही हैं वही आपको इस पे भी मिलेगी। लेकिन आपको तो लेना था शायद एक 5 स्टार एसी, तो एक और अच्छा एसी है पैनासोनिक का 1 टन 5 स्टार मॉडल। इसके अंदर आपको कूलिंग कैपेसिटी भी अच्छी मिलती है, और ये 39,000 रुपीज का इस समय कॉस्ट करेगा, और इसके ऊपर भी आपको कार्ड ऑफर्स मिलेंगी। कुछ लोगों ने मुझे कहा था कि आपने अपने केबिन में क्रूज का एसी लगाया है, इसका मतलब आपने उनसे पैसे लिया। आई विश कि क्रूज मुझे पैसे दे देता तो मैं गाना गा देता अपने वीडियो के अंदर, एसी के वीडियो के अंदर गाना। मैं साउंड बार के वीडियो के अंदर तो गाता हूं, लेकिन एसी के वीडियो के अंदर भी गाया था। अरे यार दोस्तों, ऐसा कुछ नहीं है। इट इज अ गुड ब्रांड, आपको कम प्राइस में बहुत अच्छी क्वालिटी दे रहा है। दैट इज व्हाई आई रिकमेंडेड इट। आपकी मर्जी, आपने उसे लेना है या नहीं। अगर आपका बजट कम है और आपने एक अच्छा एसी खरीदना है जो जेन्युइनली बहुत अच्छे स्पेयर पार्ट्स के साथ आता है, वो है क्रूज एसी। इसलिए मैंने उसे रेकमेंड कल भी करा था, आज भी करूंगा। प्राइस उसका कल भी वही था, आज भी वही है। कार्ड ऑफर्स आपको उस पर मिल सकती हैं, चूज योर सेल्फ। सारे प्राइसेस आपको इस समय दिखा चुका हूं आपकी स्क्रीन पे, और सारे लिंक्स आपको दे चुका हूं मैं समर सेल एसी डील्स लिस्ट के अंदर भी। यू वेलकम। इस सेल के अंदर एसी खरीदना या ना खरीदना पूरी तरह आपकी मर्जी है, लेकिन मैं आपको एक चीज के अंदर हेल्प कर सकता हूं। आपको डिस्काउंट खरीदना है या एसी? दोबारा पूछूं, आपको एसी खरीदना है या डिस्काउंट? अगर दोनों का जवाब एक ही है, आपको अच्छा एसी खरीदना है, तो इस समय आपकी पसंद का एसी एक थोड़े से डिस्काउंट पे मिल रहा है। नाउ दिस कुड बी अ राइट अपॉर्चुनिटी फॉर यू, और मे बी यू विल नेवर गेट एन अपॉर्चुनिटी टू बाय द एसी इन दिस प्राइस। चॉइस आपकी है, लिंक्स मेरे हैं जो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और VM1 एसी लिस्ट के अंदर भी दिए हैं, और समर सेल एसी डील्स लिस्ट के अंदर भी दिए हैं। चुनिए सोच समझ के। मैं आपको अगले डील्स के वीडियो में बहुत ही जल्दी मिल रहा हूं, क्योंकि सेल अभी बाकी है।